Okay, so now after understanding method of differentiation and limits, continuity, differentiability, functions, inverse trigonometric functions, and each and everything about functions. Now this chapter is application of derivative, and this is a very big chapter, we can say, or we can say that this chapter is itself differential calculus majorly. Okay, तो इस chapter, क्योंकि ये chapter बहुत बड़ा है, तो हमने क्या किया है, इसको बहुत सारे parts में divide किया है. So the very first part we have is tangent and normal. अच्छा, application of derivative जो chapter है, इसको in short we call as AOD, और हम इसको जो है वो कई जगह पर application of derivative के साथ में we called it AOD, that is application of Dimagh also. Okay, so in the application of derivative, it is going to cover all the chapters that we have studied till now, like all the concepts of functions, limit, continuity, differentiability in a different manner, sometimes in a direct manner, or we can say sometimes in indirect manner. Okay, so let's begin with the tangent and normal. So in the tangent and normal, the first thing we want to explore more about tangent. So what is a tangent? तो अभी तक हम ये सुनते थे कि कोई अगर कर्व जो है, अच्छा हम यहाँ पर जो बात कर रहे हैं, यहाँ पर हम बात कर रहे हैं tangent on the curve. We are not specifically saying that tangent of any function at any given point. Rather, we are saying that tangent of curve or at any point, equation of tangent to a curve. Why we are saying so? Because if any function is given in the form of like f of xy equal to 0. So this is a curve, it is not a function, because for example, we can say not necessarily a function, okay? So x square plus y square is equal to r square. So this is a circle, we can say. And this circle with the center at 0 comma 0. And radius is r. Okay. So ab agar humko is pe baat karna hai, so this is a curve. Okay. Because this is not representing a function. Why this is not representing a function, we have already discussed, but once again, just for the revision point of view, that if any equation for a single value of x, we are getting more than one value of y, so that is not a function. Okay, so ek x ki corresponding agar y ke aapko ek se jyada values mil rahe hai, matlab ki wo jo given yahan par jo humko ye given equation hai, this represent a curve, not a function. तो इस कर्व पर अगर किसी पॉइंट पर आपको टेंजेंट लिखना है, सो दैट कैन बी विद द हेल्प ऑफ द वेरी फर्स्ट पार्ट ऑफ, लेट्स से किसी और पॉइंट पे ही अगर हम टेंजेंट ड्रॉ करना चाहें, इस पॉइंट पे लेट्स से टेंजेंट ड्रॉ करना चाहें, ठीक है. सो विद द हेल्प ऑफ एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव का जो फर्स्ट पार्ट है, दैट इज टेंजेंट एंड नॉर्मल. So we can write the tangent at a given point to any curve, okay, if it exists. So this condition is already applied. कि अगर वो function differentiable है, तो वहाँ पर tangent तो मिलेगी ही. कई cases में जहाँ पर function differentiable नहीं है, उसके बावजूद भी जो है वो tangent exist करती है. That is the case of vertical tangent, okay. So we will discuss all about tangent one by one. So, अगर हम बात करें कि टेंजेंट की डेफिनेशन क्या होती है, तो जनरली बोला जाता था कि भाई एक जो लाइन है वो किसी फंक्शन को या कर्व को टच करती हुई जा रही है, तो वो क्या हो गई, टेंजेंट हो गई. तो ये तो बहुत हम बोल सकते हैं कि मतलब एक तरह से बस बताने के लिए बता दिया गया कि ये टेंजेंट हो गई, बट द रियल डेफिनेशन ऑफ टेंजेंट इज नॉट लाइक दिस. सो वॉट वी कैन अंडरस्टैंड अबाउट टेंजेंट इज दैट अगर आपको किसी पॉइंट पर टेंजेंट देखना है, आपको कोई कर्व पता है और उसके किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पर आप टेंजेंट देखना चाह रहे हो, तो उसके लिए जो सिंपल सा प्रोसेस है वो ये है कि
सपोज करो कि पी पॉइंट पर हम टेंजेंट देखना चाह रहे हैं, ठीक है। थोड़ा सा आप इमेजिन करो आपके दिमाग में कि एक पैराबोला टाइप का कर्व है और उसके किसी पॉइंट पी पर, पी को अगर मैं उसका जो वर्टेक्स होता है पैराबोला का उसी को अगर मैं पी पॉइंट बोलूँ, तो उस पॉइंट पर अगर आप टेंजेंट देखोगे तो वो इस तरह से एक पैरेलल सी लाइन आपको दिखेगी, ठीक है। ठीक है, आई होप कि आप इमेजिन कर पा रहे हो, ठीक है। और वॉट यू कैन इमेजिन फॉर अ टाइम, यू कैन कंसिडर माई चिन एज द वर्टेक्स ऑफ द पैराबोला लाइक दिस, ओके। सो और यू कैन इमेजिन यूर सेल्फ ऑल्सो, दैट विल बी मोर कन्वीनियंट टू यू। तो अगर हम यहाँ पर टेंजेंट सोचें एक पैराबोला का जो वर्टेक्स है उसके वर्टेक्स पर, ठीक है, उस पर अगर हम टेंजेंट इमेजिन करें, तो उस पॉइंट पी जिस पॉइंट पर आपने टेंजेंट माना है कि इस तरह से एक टेंजेंट है, तो हमको देखना है कि ये टेंजेंट बन भी रहा है या नहीं बन रहा है। तो हम उसके लिए क्या करते हैं, पी पॉइंट से राइट साइड पर हमने एक पॉइंट लिया, लेट से पी वन, और सिमिलरली पी पॉइंट से लेफ्ट साइड पर भी हमने एक पॉइंट लिया, दैट से पी टू, और पी और पी वन और पी और पी टू जो है उन दोनों को अगर हमने कनेक्ट कर दिया, ओके, पी और पी वन को तो एक कॉर्ड बन गया, पी और पी टू को तो दूसरा कॉर्ड बन गया। फिर अब हमने क्या किया, उस पी टू पॉइंट को हम पी की तरफ ला रहे हैं ऑन द कर्व, तो कर्व पर स्लाइड करते हुए जब वो पॉइंट, मतलब ये जो कॉर्ड है, अगर ये कॉर्ड आते आते वो जो लाइन बन रहा था टेंजेंट एट पी, उसको अगर हम पी टी बोल दें या टी पी बोल दें जो भी, अगर उस लाइन के साथ मर्ज हो रहा है, सिमिलरली अगर पी टू जो पॉइंट था आपके पास में लेफ्ट में, तो पी पी टू एक जो कॉर्ड बनी थी, उस पी टू पॉइंट को जब हम कर्व पर रखते हुए और स्लाइड करते हुए जब हम पी पॉइंट पर लाएंगे, तो वो जो कॉर्ड बन रहा था, अगर वो कॉर्ड उस टेंजेंट एट पी के साथ में मर्ज हो रहा है, तो हम बोलेंगे कि दिस इज टेंजेंट एट पी, ओके। नाउ इसको अगर हम वर्ड्स में बोलें, तो ये तो हमने ज्योमेट्रिकली इसको समझने की कोशिश करी, अगर हम इसको वर्ड्स में बोलें, सो नाउ व्हाट वी कैन से दैट लिमिटिंग केस ऑफ जो आपके पास में कॉर्ड का जो लिमिटिंग केस है, ठीक है, उसको हम क्या बोलते हैं, टेंजेंट। सो द लिमिटिंग केस ऑफ कॉर्ड इज कॉल्ड टेंजेंट, ओके। सो नाउ लेट्स अंडरस्टैंड दिस, व्हाट इज